दोस्तों, अगर आपको भी खांसी है, सूखी खांसी है, कफ कोल्ड की समस्या है तो बात करेंगे बैद्यनाथ का कासामृत हर्बल कफ सिरप के बारे में। दोस्तों, अगर इसकी एमआरपी की बात करें तो यह लगभग 125 रुपये की 100 ml की बॉटल आती है। अगर इसके कंटेंट की बारे में बात करें तो इसमें अडूसा होता है, मुलेठी होती है, तुलसी होती है और छोटी कटेरी होती है। यह आपको बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव कफ एंड कोल्ड रेमेडीज़ है। आपको सूखी खांसी से भी बहुत राहत देती है, आपको बलगम निकालने का काम करती है और वो भी बिना सुलाए।